हमारा गेम का आइडिया बहुत अच्छा था, बस हमारा मूड नहीं है खेलने का। हाँ माइक, यही तो प्रॉब्लम है कि अब तुम लोग का मूड कभी होता ही नहीं है। तुम हमारा ग्रुप तोड़ रहे हो। ये बिल्कुल झूठ है। अच्छा झूठ है तो बताओ डस्टिन कहाँ पर है? देखा, ना तुम्हें पता है, ना तुम्हें पड़ी है और ना उससे पड़ी है। तुम लोग सब कुछ खत्म कर रहे हो और किस लिए? ताकि तुम किसी स्टूपिड लड़की को किस कर सको। स्टूपिड नहीं है, तुम्हें लड़कियां पसंद नहीं तो मैं क्या करूँ? मेरे कहने का वो मतलब नहीं था, और अब हम बच्चे नहीं हैं। मतलब तुमने क्या सोचा था विल? क्या हमारी गर्लफ्रेंड्स नहीं बनेंगी? हम लोग साथ में बैठकर जिंदगी भर सिर्फ ऐसे ही गेम्स खेलते रहेंगे? हाँ हाँ, शायद यही सोचा था।